सोचो एक पूरा फुटबॉल ग्राउंड बंद कर दिया जाए, लेकिन मैच या वर्ल्ड कप की वजह से नहीं, बल्कि सिर्फ एक परिंदे की अंडे की वजह से। जी हाँ, अगस्त 2025 में ऑस्ट्रेलिया के एक फुटबॉल ग्राउंड में एक शरारती चिड़िया ने अंडा दे दिया। और फिर क्या, इंतजामिया ने पूरे एक महीने तक तमाम मैचेस कैंसिल कर दिए ताकि इस अंडे से बेबी सेफली बाहर आ जाए। ये चिड़िया अक्सर जमीन पर अंडे देती है। चूजे पैदा होते ही चंद घंटों में चलना शुरू कर देते हैं और बस फुटबॉल ग्राउंड इनके लिए प्ले ग्राउंड बन गया। अब सोचो, इंसानों के लिए खेल कैंसिल, लेकिन परिंदे का बेबी वही मिनी वर्ल्ड कप खेल रहा है। और हाँ, अगर आपको लगता है कि ये फैक्ट कमाल था तो अभी सब्सक्राइब मारो, वरना अगली बार आपके वाईफाई पर कोई कबूतर अंडा दे देगा।